बस बस हल्के रखना, बिल्कुल रखना रोज। बस सीधे देखो सामने। ये रखो, सीधे हो जाओ। सीधे हो जाओ। हमारे सामने मिस्टर जुबैर खान है, ये कनाडा से आए हुए हैं और इनके काफ़ी टाइम से शोल्डर में पेन रहता था और सर्वाइकल की प्रॉब्लम थी इनकी। आज हमने इन्हें फर्स्ट कायरो दिया है और चलिए जानते हैं इनसे कि फर्स्ट थेरेपी लेकर हमारे से कैसा फील कर रहे हैं। जी, जैसा मैंने वहाँ पे अपना पेन दिखाया डॉक्टर को, तो उन्होंने मुझे कायरो रिकमेंड किया। तो उसके बाद मैं बड़ा परेशान था, फिर मैंने डिसाइड किया मैं इंडिया होकर आता हूँ। और जैसे मैंने इनके बारे में सुना, मैं आया यहाँ पे और आज इंडिया आने के 1 हफ्ते बाद कुछ मैंने अपना पहला सेशन लिया है। और तकरीबन तब से जब मैं आया था तब से अब तक दर्द था, पर ये फर्स्ट सेशन के बाद ही मैं इतना रिलैक्स फील कर रहा हूँ कि मेरी रिकमेंडेशन आपको रहेगी कि ये आए आप कायरो। आपके दर्द है नहीं है, मैं तो कहूँगा आप ट्राई जरूर करें। बॉडी को रिलैक्सेशन बहुत जरूरी है, जिंदगी को आराम बहुत जरूरी है, तो आप आए। आप